ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی، بزرگی، کبریائی، تسبیح و تحلیل اس اللہ کے لیے ہے جو ہم تمام کا خالق و مالک اور پالنہار ہے، جس نے ایک اور مرتبہ ہماری زندگی میں جمعہ نصیب فرمایا۔ درود و سلام کا نزول ہو تمام انبیاء علیہ السلام پر، بالخصوص سید المرسلین رحمت للعالمین خاتم الرسل امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم حاضرین جمعہ، نوجوان ساتھیوں، عزیز طلبہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورۃ المنافقون کی ایک مشہور و معروف آیت کریمہ تلاوت کی ہے۔ آج کے خطبہ جمعہ میں آپ لوگوں کے سامنے آخرت سے غافل کرنے والی دو چیزیں، مال اور اولاد کے تعلق سے کچھ باتیں پیش کروں گا۔ اگر ہم قرآن مجید کا مکمل مطالعہ کریں گے، قرآن مجید کو صحیح طور پر پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ نے اپنے پورے کلام مجید میں مال اور اولاد کا ایک بہت بڑا فتنہ اللہ نے قرآن مجید میں نازل فرمایا ہے اور آگاہ فرمایا ہے کہ مال کا فتنے سے بچے رہے اور اولاد کے فتنے سے بچے رہے۔ پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 24 مرتبہ، 20 پر 4 مرتبہ اللہ تعالیٰ نے مال اور اولاد کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے۔ اس میں 22 آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے صرف اور صرف مال کا تذکرہ کیا ہے، 2 آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اولاد کا ذکر کیا ہے۔ اب یہاں غور کرنے کی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے جس کا سب سے زیادہ تذکرہ کیا ہے، جو بارہا کہا ہے، وہ ہے مال کا تذکرہ۔ یعنی یہ بات واضح ہوتی ہے کہ مال کا فتنہ اولاد کے فتنے سے بڑا ہے، مال کا فتنہ اولاد کے فتنے سے بڑا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن مجید میں 22 مرتبہ اللہ تعالیٰ نے مال کے تعلق سے فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ المنافقون کی آیت نمبر 9 میں کہا، اے ایمان والو، تمہارے مال، تمہارے اولاد
तुम्हें अल्लाह की याद से गाफिल ना कर दे। और जो कोई ऐसा करेगा वो खसारा उठाने वाले में से हो जाएगा। सूरह तगाबुन की आयत नंबर 15 में अल्लाह ने फरमाया, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारी औलाद तुम्हारे माल तुम्हारे लिए फितना है। यहां फितना क्यों कहा अल्लाह ने? फितना इसलिए कहा, अगर माल को सही जगह सरफ नहीं करेंगे, खर्च नहीं करेंगे, माल तुम्हारे लिए फितना है। औलाद की सही तरबियत नहीं करेंगे, औलाद को अल्लाह के मस्जिदों से नहीं जोड़ेंगे, इस्लामी तालीम और तरबियत नहीं करेंगे, औलाद हमारे लिए फितना है। अगर इसी आयत को अगर हम माल सही जगह खर्च करेंगे और औलाद की सही तरबियत करेंगे तो हमारे लिए माल एक जीनत है, माल हमारे जिंदगी में फायदा उठाने के लिए सब कुछ है। जैसे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के मशहूर और मारूफ आयत करीमा, जो हम में से हर इंसान सूरतुल कहफ की आयत नंबर 46 की वो हर जुमा तिलावत करता है, अल्लाह ने फरमाया सूरतुल कहफ की आयत नंबर 46 में, अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाकियातु सालिहातु खैरुन इंद रब्बिका सवाबा व खैरुन अमला। यहां देखिए अल्लाह ने फरमाया, माल और औलाद तुम्हारे लिए जीनत है, माल और औलाद तुम्हारे लिए दुनियाई जीनत है, तुम इसका फायदा उठाओ। वल बाकियातु सालिहातु खैरुन इंद रब्बिका सवाबा, लेकिन बाकी रहने वाले जो अमाल हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक वो अच्छे काम है। दुनियाई जिंदगी से हम माल से थोड़ा फायदा उठा सकते हैं, औलाद से फायदा उठा सकते हैं, और एक इंसान को माल और औलाद के जरिए से इज्जत और शर्फ भी मिल सकती है, उसे एक बड़ा मकाम भी मिलता है। लेकिन यहां दुनियावी जिंदगी में माल से फायदा उठाएंगे, माल हमारे लिए फायदा देगा और औलाद भी फायदा देगी, लेकिन कयामत के दिन यही माल और औलाद हमारे लिए कुछ भी काम नहीं आएगा, कुछ भी काम नहीं आएंगे। अल्लाह ने फरमाया सूरह शूरा की आयत नंबर 88 में अल्लाह ने फरमाया, यौम ला यनफउ मालुन वला बनून, रोजे कयामत तुम्हारी औलाद तुम्हारे माल तुम्हें फायदा नहीं पहुंचाएंगे। दुनियाई जिंदगी में हम फायदा उठा सकते हैं, लेकिन आखिरत में नहीं। और जो लोग माल को सही जगह इस्तेमाल करते हैं और साल में एक मरतबा सही ज़कात निकालते हैं, मुस्तहिकीन को बराबर पैसा लौटाते हैं, इनके ताल्लुक से एक अरबी का मकोला है, कहा जाता है नेमल मालुस सालिह लिल अबदिस सालिह, नेमल मालुस सालिह लिल अबदिस सालिह। माल का होना यह खुशनसीबी की अलामत है, माल का होना खुशनसीबी की अलामत इसलिए है कि अगर हम माल को सही जगह इस्तेमाल करेंगे तो माल हमारे लिए जीनत है, माल हमारे लिए खुशनसीबी की अलामत है, माल हमारे लिए सआदतमंदी की अलामत है। लेकिन दुनिया एतबार से अगर किसी के पास माल है औलाद है तो वो बड़ी पोजीशन हासिल कर सकता है, बड़े लोगों से ताल्लुकात रख सकता है, और माल खर्च करके एक बड़ी से बड़ी हुकूमत कायम कर सकता है, और बड़े बड़े लोगों से ताल्लुकात कायम कर सकता है, और लोगों का कुर्ब हासिल कर सकता है, लोगों की नज़दीकी हासिल कर सकता है। देखिए आप जिसके पास ज़्यादा माल है, कसरत माल है, उसकी ज़बान से आप सुनिए, मैं सब कुछ करूँगा, मैं अपने औलाद को आला तालीम दिलवाऊँगा, लाखों के पैसे खर्च करूँगा, अगर मुझ पर कोई बला आई मुसीबत आई मैं इन्हीं पैसों से मैं अपने लिए लड़ूँगा और सामने वाले को हराऊँगा मैं। लेकिन याद रखिए, क्या ये माल अल्लाह ताला का हमें कुर्ब दिला सकता है?
अल्लाह के नज़दीक हमें पहुंचा सकता है। जिस तरह दुनिया में हम किसी के नज़दीक जाने के लिए पैसा फेंकना पड़ता है, पैसा देना पड़ता, क्या अल्लाह ताला का कुर्ब हमें पैसों से औलाद से मिलेगा? नहीं। अल्लाह ताला ने सूरह सबा की आयत नंबर 37 में फरमाया, वमा अमवालुकुम वला औलादुकुम बिल्लती तुकर्रिबुकुम इंदना ज़ुल्फा इल्ला मन आमना व अमिल सालिहा فَأُولَٰئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ بِمَا عَمِلُوا وَهُمْ فِي الْغُرَفَاتِ آمِنُونَ اللہ نے فرمایا وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ تمہارے مال اور تمہارے اولاد یعنی تمہارے بیٹے اللہ کی نزدیکی حاصل نہیں کر سکتے، اللہ کا قرب حاصل نہیں کر سکتے۔ جیسے دنیائی زندگی میں ہم اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کر سکتے ہیں یا لوگوں کا تقرب حاصل کر سکتے ہیں، لیکن قیامت دن ایسا نہیں۔ اللہ نے فرمایا اِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ الصَّالِحَ، وہاں جو چیز کام آئے گی۔ اللہ نے فرمایا ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح، عمل صالح سے مراد واجبات کی پابندی، فرائض کی پابندی، سنن و نوافل کی پابندی، مسجدوں کو آباد کر کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے ذریعے سے پابندی، مسجدوں سے جڑ جانا، اپنی نوجوانی کی عبادت کو اللہ کے گھروں میں مکمل کرنا، یہ ہے واجبات کی پابندی۔ اگر کوئی شخص ایسا کرے گا، ایمان لانے کے بعد اچھے عمل کرے گا، فَأُولَٰئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ، اللہ نے فرمایا ایسے لوگوں کے لیے دوہرا اجر ہے، دوہرا اجر ہے۔ وَهُمْ فِي الْغُرَفَاتِ آمِنُونَ، اور روزے قیامت جنت کے بالا خانوں میں امن کے ساتھ، شانتی کے ساتھ وہ آرام سے رہیں گے۔ سبحان اللہ۔ دنیا کا تقرب حاصل کرنے کے لیے مال کی ضرورت پڑتی ہے، اولاد کی ضرورت پڑتی، لیکن اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے عمل کے ساتھ ساتھ، ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح کی ضرورت پڑتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب قریب جیسا زمانہ تیزی سے آگے بڑھتا چلا جائے گا، جیسے لوگ آگے بڑھتے جائیں گے مال کی حیثیت سے، مال کمانے میں، دنیا کمانے میں، دنیا میں مصروف اتنا ہو جائیں گے، اتنا ہو جائیں گے، ایک ایسا زمانہ آئے گا، ایک ایسا وقت آئے گا، لوگ کیا کریں گے؟ مال ایسا حاصل کریں گے، مال ایسا کمائیں گے۔ آپ نے فرمایا، بخاری کی مشہور حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہی ہوئے کہتے ہیں، یاتی علی الناس زمان ما یبالی المرء ام اخذ من المال او من الحلال۔ آپ نے فرمایا لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ وہ وقت آتے ہی لوگ یہ نہیں دیکھیں گے کہ کون سا حلال ہے اور کون سا حرام ہے، کیا حلال ہے کیا حرام ہے اس کی کوئی پرواہ نہیں کریں گے، صرف مال کمانا، بس آگے بڑھنا، ہمارے ہاتھ میں سب کچھ ہونا، ہمارے ہاتھ میں حکومت، ہماری غریبی ختم ہونا، ہماری تندرستی ختم ہونا، اس زمرے میں لوگ آگے بڑھتے جائیں گے اور آگے بڑھتے جائیں گے، اور سامنے والے کو کچل کر کے مال ایسا کمائیں گے، ایسا کمائیں گے، ان کو اس بات کی پرواہ نہیں ہوگی کہ جو مال میں کما رہا ہوں، جو حاصل کر رہا ہوں، یہ حلال ہے یا حرام ہے، حلال و حرام کی تمیز بھول جائیں گے۔ آج دیکھیے لوگ بہانہ بناتے ہیں، کاروبار ہے، تجارت ہے، اولاد کی سرپرستی ہے، محنت ہے، کدو کاوش ہے، اس زمنے میں ہم نمازوں کو آ نہیں سکتے، مسجدوں کو آ نہیں سکتے، ہم محنت کر رہے ہیں، ہمارا سب کچھ ہے، ہمارا دھندا ہے، ہماری بزنس ہے، تجارت ہے، آج لوگ مال کے اعتبار سے اللہ کو بھلا گئے، اللہ کو بھول گئے لوگ، کیوں؟ صرف مال چاہیے، مال چاہیے۔ اور کیا ہوگا جب ایک آدمی کو مال کی حرص پیدا ہوگی تو حرام بھی اٹھا لے گا، اور حرام حلال کیا ہے اس کی تمیز سے ختم ہو جائے گی۔ آپ کو معلوم جس کے پاس زیادہ مال ہوتا ہے
या औलाद की कसरत है, बच्चे बेटियां उसके पास ज़्यादा हैं, तो माल की कसरत होने से, औलाद की कसरत होने से वो बहुत बड़ी इबादतों से पीछे रह जाता है। आप जायज़ा लीजिए, आप लोगों के ताल्लुक से आप सोचिए, नज़रसानी कर लीजिए, जिनको अल्लाह ने सब कुछ दे रखा है, जिनको अल्लाह ने सब कुछ दे करके नवाज दिया है, ऐसे लोगों के बारे में आप सोचिए, आदमी बड़ी बड़ी इबादतों से पीछे रह जाता है। सुलह हुदैबिया के मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया और आपने ख्वाब देखा, ख्वाब ये देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब की हालत में 1600 से ज़ायद सहाबा किराम के साथ उमरा कर रहे हैं। आप सुबह जब बेदार हुए, आप जब सुबह उठे तो आपने खुशी का इजहार किया और लोगों में बात ऐलान करवाई कि हम फला फला दिन उमरा के लिए चले जाएंगे। एक मुनादी ऐलान करने वाला ऐलान करके आ गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ 1600 सहाबा किराम को लेकर उमरा चले गए। उमरा से जब लौटे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मदीने में कुछ यहूदियों को देखा, मुनाफिकीन को देखा। इनको ये बात मालूम होने के बावजूद भी ये लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उमरा नहीं आए थे। आपने उनको बुला भेजा और कहा कि तुम हमारे साथ उमरा क्यों नहीं आए। अब वो लोग कहने लगे, उन्होंने क्या कहा, सूरह फतह की आयत नंबर 11 आप उठाकर देखिए, वहां वो अपने जबान से कहने लगे, शगलतना अमवालुना व अहलुना, अय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माल और हमारे औलाद ने हमें मशगूल कर दिया, बिजी रख दिया। माल की कसरत, औलाद की कसरत के जरिए से हम बिजी हो गए, इतना बिजी हो गए उम्रे जैसी सआदत से पीछे रह गए। फस्तग़फिर लना, आप हमारे लिए दुआ कीजिए, हमें माफ़ कर दीजिए, अल्लाह से मग़फ़िरत की दुआ कीजिए। अल्लाह ने फरमाया, यकूलूना बिअल्सिनतिहिम मा लैसा फ़ी क़ुलूबिहिम, ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग अपनी जबान से ऐसी बातें करते हैं लेकिन इनका दिल खाली है, ये दिल से बात नहीं कर रहे, सिर्फ जबान से बोली बोल रहे। गौर कीजिए इस आयत करीमा से, माल था मुनाफिकीन के पास और औलाद की कसरत थी, कितनी बड़ी इबादत से पीछे हो गए, उमरा जैसी इबादत से पीछे हो गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैय से पीछे हो गए और उमरा से फारिग होने के बाद बैत रिजवान से पीछे हो गए। तो एक आदमी माल ज्यादा होने की सूरत में, औलाद ज्यादा होने की सूरत में बड़ी सी बड़ी इबादतों से पीछे रह जाता है। मिसाल के तौर पर एक मिसाल देता हूँ, रमज़ान है, अब 8:30 बजे, 9:15 बजे, 8:15 बजे तरावी की नमाज़ शुरू होने वाली है। अचानक आप घर में बैठ गए, खाने के लिए बैठ गए और सामने आपके सामने टीवी है, टीवी देखते खाते माशाल्लाह आप खाते पीते गए, टीवी देख रहे हैं, खाना खा रहे हैं, देखते देखते इतना मशगूल हो गए कि नमाज ख़त्म हो गई। ये तो फ़र्ज़ नमाज से पीछे, रमज़ान में जो सबसे बड़ी मुकद्दस इबादत है, तरावी से पीछे। आप गौर कीजिए, हम में से कुछ लोग अपने कारोबार से घर आने के बाद, अपनी दुकानों से घर आने के बाद, अपनी जॉब से घर आने के बाद इशा को नमाज को नहीं पहुंचते। वो जब फ्री हो जाते हैं, फ्रेश होकर के घर में बैठ जाते हैं, खाते पीते टीवी देखते बैठ जाते हैं। ये हमारी हालत है। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था, मुनाफिकीन की सबसे बुरी आदत यह है कि वो लोग इशा की नमाज को नहीं आते, इशा को नमाज को नहीं आते। मैं चाहता हूं कि मेरे मुसल्ले पर किसी को खड़ा करके मैं जा करके उनके घरों को आग लगा दूं। हम में से कुछ लोग जो तिजारत से वापस आने के बाद डायरेक्ट मस्जिद को नहीं आते, घरों में मशगूल हो जाते, जैसे मुनाफिकीन ने कहा कि हमारे माल हमारे औलाद हमें बिजी कर दी है, माफ़ कर दीजिए। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से अल्लाह ने बारहा आपसे कहा कि आप
मुनाफिकीन की चमक व दमक को देख कर के आपके दिल में माल की कोई मोहब्बत पैदा ना हो जाए। आप इनके माल को देख करके, इनके औलाद को देख करके हैरत में ना पड़िए, ताज्जुब में ना पड़िए कि इनके पास कितना माल है। जैसे हम कहते हैं ना, हम नमाजी हैं, दीनदार हैं, सब कुछ है अल्हम्दुलिल्लाह, पंजों नमाजी हैं, पहले सर के मुसल्ले हैं, हम माल के अतबार से बहुत पीछे। हमारे सामने एक गैर मुस्लिम है, एक काफिर है, अल्लाह ने उसे कितना नवाजा है, हर एतबार से वह हमसे आला है, अख्तर है। कभी कभी लोग कहते ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने होशियार करते हुए फरमाया, अल्लाह ने सूरह तौबा की आयत नंबर 55 में अल्लाह ने फरमाया, फला तुअज्जिबका अमवालुहुम व औलादुहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुअज्जिबहुम बिहा फिल हयातिद दुनिया व तज़हक अनफुसुहुम काफिरून। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फला तुअज्जिबका अमवालुहुम व औलादुहुम, उनके माल उनके औलाद तुम्हें ताज्जुब में ना डाल दे। आपको मालूम, लियुअज्जिबहुम बिहा फिल हयातिद दुनिया, इनका माल, इनको माल देना और औलाद में बिजी करना, ये अपने अजाब में आगे बढ़ते जा रहे, ये अजाब में आगे बढ़ते जा रहे। और जब मर जाएंगे, इंतकाल कर जाएंगे, इनकी जान हलक में अटकी होगी। जितना अल्लाह दिया है उस पर शुक्रगुजारी होनी चाहिए, जो नहीं दिया है अल्लाह से मांगना चाहिए और सब्र से काम लेना चाहिए। आपको मालूम, अल्लाह ताला ने सूरतुल मोमिनून की आयत नंबर 55 और 56 में अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से फरमाया, अयहसबून अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन माली व बनीन नुसारिउ लहुम फिल खैरात बल ला यशुरून। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप ये समझते हैं कि जिनको माल दिया जा रहा है, कसरत माल जिनके पास है या औलाद जिनके पास है, अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन माली व बनीन नुसारिउ लहुम फिल खैरात, क्या ये लोग खैर के कामों में आगे बढ़ रहे हैं? बल ला यशुरून, इनको शुरू नहीं है। ये लोग समझ रहे सिर्फ कि हमारे पास माल है, औलाद है, सब कुछ है, हम दुनिया में एक दूसरों से सबकत ले जा सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। बल ला यशुरून, अल्लाह फरमाता कि इनको मालूम नहीं है, इनको इस बात का अंदेशा नहीं है, शुऊर नहीं है कि ये लोग आखिरत को बर्बाद कर रहे हैं दुनिया के चक्कर में। माल और औलाद का होना ये सआदत मंदी की बात नहीं है। माल औलाद का होने के साथ साथ माल की सही जगह सरफ करना, उसकी ज़कात निकालना, मुस्तहिकीन को बराबर पहुंचाना और औलाद की अच्छी तरबियत करना, ये सआदत मंदी की बात है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक बहुत बड़ी कौम का तज़किरा किया है, कौम सबा। कौम सबा जो यमन में रहते थे, जो बहुत सारे नेमतों से, बहुत सारे नेमतों से हर एतबार से मज़े में रहते, खाते पीते, इतने नेमतों से अल्लाह ने उनको नवाजा था। आप कुरान पढ़िए, सूरह सबा की आयत नंबर 22 से लेकर के 30 तक आप पढ़िए। आप वक्त निकाल करके घर में जा करके ये 5-6 आयतें आप तर्जुमे के साथ पढ़िए। अल्लाह ताला ने कौम सबा को हर तरह से दौलत दे रखी थी, और उस वक्त जो कौम सबा जहां रहती थी उनके इर्द गिर्द में, इनके दोनों तरफ मीठा पानी, हर तरह से माशाल्लाह दोनों तरफ मीठा पानी, कोई मच्छर नहीं, कोई खटमल नहीं, कोई मक्खी नहीं, तकलीफ पहुंचाने वाला कोई जानवर नहीं, और माल की फरावानी इतनी, माल की फरावानी इतनी कि अगर कोई इंसान अपने सर पर कोई टोकरा लेकर के, एक पुट्टी लेकर के अगर यहां से लेकर के मस्जिद के गेट पर चला जाए तो बगैर हाथ लगाए हुए उसकी जो पुट्टी होती टोकरा वो फलों से भर जाती थी। आप पढ़िए सूरह सबा पढ़िए, अल्लाह ने फरमाया आयत नंबर 22 में, लकद कान लि सबइन फी मस्करिम आया जन्नतान अन यमीन व शिमाल कुलु मिन रिज़्क़ि रब्बिकुम वश्कुरू लहु बलदतुन तय्यिबतुन व रब्बुन गफूर।
अल्लाह ने फरमाया ये अल्लाह की दी हुई नेमतें हैं, उसको तुम खाओ, शुक्रिया अदा करो और खाने के बाद मीठा पानी पियो। अल्लाह ने उनसे फरमाया, लेकिन इन्होंने क्या किया, फ़ारज़ू फ़ारसल्ला अलैहिम, इराज़ किया, इन्हिराफ़ किया, नेमतों की नाशुक्री कर बैठे। कभी कभी इंसान अपने ज़बान से नाशुक्री करता है, हमारे पास कुछ नहीं है, सामने वाले को अल्लाह कितना दिया है, कितनी मेहनतें कर रहा हो, सुबह से लेकर शाम तक कमा रहा हो, धंधा कर रहा हो, कुछ भी नहीं है। अगर ये बात आपकी ज़बान में, आपके दिल में ये बात आए, तो आपको चाहिए कि आप अपने से कमतर लोगों को देखिए, आप अल्लाह की शुक्र अदा करें। ये कभी भी दिल में वसवसा आ जाए, ये तसव्वुर पैदा हो जाए कि मैं कुछ भी नहीं हूं, मेरे पास कुछ भी नहीं है, तो आपने फरमाया उन्ज़ुरू इला मन असफल मिनकुम वला तन्ज़ुरू इला मन हुवा फौकुकुम, तुम अपने से नीचे के लोगों को देखो, यकीनन तुम्हारे दिलों में अल्लाह की शुक्र पैदा हो जाएगी, तुम अल्लाह का शुक्रिया अदा करोगे। नाशुक्री कब होती है, जब हम अपने से बड़े लोगों को देखते हैं, बड़ी पोजीशन वाले लोगों को देखते हैं तो नाशुक्री होती है। साइकिल वाला अगर कोई आदमी गाड़ी की तमन्ना करता तो उसे ये सोचना चाहिए कि मेरे पास तो साइकिल है, कुछ लोगों के पास साइकिल भी नहीं है। गाड़ी जिसके पास है, टू व्हीलर जिसके पास है, वो कार की तमन्ना ना करे, बल्कि ये सोचे कि अल्लाह ने मुझे कम से कम दो ये गाड़ी तो दिया है। कई लोगों के पास वो भी नहीं है। अपने से नीचे लोगों को देखना चाहिए। तो अल्लाह ने कौम सबा से कहा तुम अल्लाह की नेमतों को खाओ पियो, अल्लाह का शुक्रिया अदा करो। तो इन्होंने क्या किया, फ़ारज़ू फ़ारसल्ला अलैहिम, अल्लाह की नाशुक्री कर बैठे, अल्लाह से इराज़ किया, अल्लाह से इन्हिराफ़ किया, अल्लाह से बगावत की और कहने लगे वकालू नहनु अक्सर अमवाल व औलादा वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन। आयत नंबर 35 में अल्लाह ने फरमाया वो लोग कहने लगे क्या हमें औलाद, क्या हमें अज़ाब आएगा। वकालू नहनु अक्सर अमवाल व औलादा, हम तो ज्यादा माल वाले, हम तो ज्यादा औलाद वाले, हमें अल्लाह का अज़ाब कैसे आएगा। फख्र से घमंड से कहने लगे। यकीन जानिए अल्लाह ने हमारे सामने गुजरे हुए कौमों को जो हिलाक किया है उनके तफसीरें उनके वाकया अल्लाह हमारे सामने इसलिए रखता है कि तुम्हारे अंदर शुक्रिया का मादा पैदा हो जाए, ना शुक्री से बचा जाए। कुछ लोग सीना चौड़ा करके कहते हैं ना क्या होगा मुझे, देखेंगे बीमारी आई पूरा पैसा खर्च करूँगा, ये घर चला गया दूसरा घर ले लूँगा, ना शुक्री की बात करते हैं। कौमी सभा ने भी यही कहा وَقَالُوا نَحْنُ أَكْثَرُ أَمْوَالًا وَأَوْلَادًا, हमारे पास माल है, औलाद है, कसरत औलाद, कसरत माल, وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ, क्या हमें अजाब आएगा। जब इन्होंने ये बात कही अल्लाह ताला ने उनकी नाशुक्री का बदला अल्लाह ने ऐसा लिया कि कल तक जिस समंदर का वो पानी पीते थे, जिन फलों से वो अपना गुजर बसर करते थे, जिन फलों से वो पैदा उठाते थे, जहां वो रहते थे, और अक्सर मुफस्सिरीन ने ये भी कहा है कौमे सबा जहां रहती थी वहां सूरज की कोई गर्मी भी नहीं होती थी, सूरज की गर्मी से भी अल्लाह ने उनको बचा लिया था, लेकिन इन्होंने अल्लाह की नाशुक्री की, अल्लाह से बगावत किया, तो अल्लाह ताला ने रात रात को दो समंदरों को जो इधर एक उधर एक मशरिक और मगरिब की तरफ फैला हुआ था उन दो समंदरों का पानी ऐसा पहुंचाया कि अल्लाह ताला ने उनकी कौम को बर्बाद कर दिया, पूरी कौम रात रात तबाह हो गई। कल तक जो बड़े बड़े फलों के जो बागीचे थे, जहां एक खूबसूरत मैदान था, खूबसूरत पानी पीने का जो समंदर बना हुआ था, वो तमाम के तमाम अल्लाह ने हिला कर दिया। आने वाले आदमी को मालूम हुआ कि कल यहाँ कुछ भी नहीं था, यहाँ एक बंजर जमीन थी बस। देखिए नाशुक्री का अजाब अल्लाह ने कैसा दिया। तो माल और औलाद, कसरत के माल के होने से, माल और औलाद का ज़्यादा होने से इंसान कभी बहक जाता है, अल्लाह की नाशुक्री करता है, और रोज़े क़यामत में अल्लाह ताला ने
ये एक आदमी अल्लाह ताला के दरबार में क्या कहेगा, रोज़े कयामत अल्लाह के हुजूर क्या कहेगा, अल्लाह ताला ने उसका तस्किरा फरमाया। आप सूरह हाक का पढ़िए, सूरतुल हाक का की आयत नंबर 25 से लेकर के 29 तक पढ़िए। वहां अल्लाह ताला ने कामयाब और नाकाम गिरोह का तस्किरा फरमाया है। कामयाब होने वाला गिरोह कौन सा है और नाकाम होने वाला गिरोह कौन सा है, वहां भी अल्लाह ताला ने माल का तस्किरा किया है। आयत नंबर 25 से लेकर 29 तक अल्लाह ने फरमाया, वह अम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशिमाली फयकूलु या लैतनी लम ऊत किताबिया वलम अदरी मा हिसाबिया या लैतहा कानतिल काज़िया मा अग़ना अन्नी मालिया हलक अन्नी सुल्तानिया। क्या माने, जिस वक्त उनके नामा आमाल उनके बाएं हाथ में दिए जाएंगे, वो लोग कहेंगे वलम अदरी मा हिसाबिया, काश आज हिसाब किताब ना होता तो कितना अच्छा होता। या लैतहा कानतिल काज़िया, काश आज मौत आकर के हमारा फैसला कर देती। मा अग़ना अन्नी मालिया, ये माल मुझे हिला कर दिया। हलक अन्नी सुल्तानिया, यहां तक कि मेरी हुकूमत मेरा काम नहीं करी, हुकूमत मुझे साथ दे दी, मेरी सल्तनत मेरी बुलंदी मेरी सब कुछ थी, इसके बावजूद भी मैं हिला हो गया। खुजू पगुल्लो, अल्लाह फरमाया इसे लेकर चले जाओ। गौर कीजिए आप, हलक अन्य मालिया, वो क्या कहेगा इंसान अपनी जबान से, मेरा माल मुझे बर्बाद कर दिया, मेरा हिसाब और किताब नहीं होता तो कितना अच्छा होता। माल वाले आज दुनिया में फख्र करेंगे, लेकिन याद रखिए रोज़े कयामत सबसे ज़्यादा आपका हिसाब किताब होगा, सबसे लास्ट में आएंगे आप। हाँ, अगर अल्लाह ने दिया है उसका सही इस्तेमाल कीजिए, उसे सही जगह पर पहुँचाइए। गुरबा को, मसाकिन को, मोहताजों को, मांगने वालों को, साहिलों को उसका बराबर पहुँचाइए, अल्लाह ताला उसी माल के जरिए से आपको बहुत बड़ी फजीलत से नवाजेगा। जब एक इंसान मर जाता है, दुनिया से चला जाता है, तो उसके पीछे तीन चीज़ें जाती हैं। बुखारी मशहूर हदीस नंबर 6514, उसमें तीन बातों का तस्किरा किया गया। आपने फरमाया يَتْبِعُ الْمَيَّتَ ثَلَاثَةٌ فَيَرْجِعُ اثْنَانِ وَيَبْقَى مَعَهُ وَاحِدٌ يَتْبَعُهُ أَهْلُهُ وَمَالُهُ وَعَمَلُهُ فَيَرْجِعُ أَهْلُهُ وَمَالُهُ وَيَبْقَى عَمَلُهُ। आपने फरमाया, कितनी प्यारी हदीस है, देखिए जब एक इंसान मर जाता है तो उसके पीछे तीन चीज़ें जाती हैं, उसके घर वाले, उसका माल, उसका अमल। तीन चीज़ें चले गए, उसका माल भी गया। माल कौन सा, जनाजे का पैसा है या कब्र खोदने का जो पैसा है, जो लोग पैसा खर्च करके वहाँ आ गए और लोग भी आ गए, उसका अमल भी उसके साथ चला गया। अब कब्रस्तान से फैर जो दो चीज़ें लौट रही, अहलू हुआ मालू, कब्रस्तान से लोग भी आ गए और जो पैसा था वो भी पैसा आ गया। अब क्या बचा उसके पास, वह रखा अमलू, उसके पास सिर्फ और सिर्फ पैसा नहीं बल्कि अमल बच गया। हम मैयत को दफन करके आ गए, मालदार भी आ गए, पैसा भी आ गए, लोग भी आ गए। अब ये सोचिए कि जिस इंसान को कब्र में हमने रखकर आया है, कब्र की हिफाजत के लिए उसके पास क्या है, इसके पास कौन से ऐसे नेक अमाल हैं जो उसके कब्र को मुनव्वर कर देगा, जो उसकी कब्र में रोशनी कर देगा, जो उसकी कब्र को अल्लाह ताला खुशहाला कर देगा। आपने फरमाया वह यबका अमलू, उसके पास सिर्फ और सिर्फ एक चीज बाकी रह जाती है, वो है अमल उसका। 40 कदम जैसे आप आगे आ जाए, फौरन सवाल शुरू हो गए। सवाल जैसे शुरू हो गए, अगर उसके दुनियाई जिंदगी में जो अच्छे अमाल थे, अमाल सालिहा जो उसने किए थे, बेहतर काम जो उसने किए थे, अल्लाह को याद किया था, अल्लाह के घरों को आबाद किया था, मिस्कीनों मोहताजों का ख्याल किया था,
यही तमाम की तमाम सारे नेक अमाल कब्र में काम आएंगे, वरना कब्र में काम नहीं। तो इंसान माल हासिल तो करना चाहता है, लेकिन उस माल को अल्लाह के रास्ते में लगाना नहीं चाहता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा कि आपने ख्वाब में हज़रत अबू बकर को देखे और हज़रत उमर को देखे, हज़रत उस्मान ताखीर से आए। आपने सुबह लोगों के सामने अपना ख्वाब पेश किया, मैं ख्वाब में देखा कि मेरे सामने हज़रत अबू बकर आ गए, उमर आ गए, उस्मान थोड़े ताखीर से आ गए। आपने फरमाया, हज़रत उस्मान ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं पीछे क्यों आया, देर से क्यों आया, इसकी क्या वजह थी? आपने फरमाया, अल्लाह ताला ने तुम्हें धनी बना दिया था, तुम्हारे पास बहुत सारा माल था, अल्लाह ताला तुम्हारा हिसाब ले रहा था और तुम्हारे हिसाब और किताब के ताल्लुक से अल्लाह पूछ रहा था, इसीलिए तुम देर से पहुंचे। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रोने लगे और तमाम लोगों के सामने जो उस वक्त मौजूद थे, हजरत उस्मान ने कहा, जिस माल के जरिए से मैं सबसे देर पहुंचा हो, आज उसी माल को मैं अल्लाह के रास्ते में पूरा का पूरा माल खर्च कर दूंगा, ताकि अल्लाह ताला मेरे हिसाब किताब में आसानी फरमाए, मुझे अल्लाह ताला ज्यादा सवाल ना करे। सहाबा किराम के ऐसे अमाल थे, माल के ताल्लुक से सुन के अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देते, माल नहीं है तो अल्लाह ताला से माल पूछते। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस कुदसी में फरमाया, इब्न आदम तफर्रग ली इबादी, ऐ इब्न आदम, ऐ आदम के औलाद, तू मेरी इबादत के लिए टाइम निकाल। वमला सदर का गिनन, मैं तेरे सीने को मालदारी से भर दूंगा। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात देखी। ऐ औलाद, आदम के औलाद, तू मेरे लिए वक्त निकाल, नमाज को बराबर आ और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहा, मैं तेरे सीने को मालदारी से भर दूंगा और तेरे पेशानी पर कोई भी लकीर नहीं आएगी गरीबी की, तेरी तंगदस्ती को, तेरी मोहताजगी को और तेरे बद आमाल को मैं हमेशा खत्म करूंगा, सिर्फ और सिर्फ तू मेरी इबादत के टाइम निकाल। खुलासा कलाम यह है, आज के खुतबा जुमा में मैंने आप लोगों के सामने आखिरत से गाफिल करने वाली दो चीज़ें माल और औलाद के ताल्लुक से आपके सामने कहा है। आपको ये भी मालूम होना चाहिए, माल के ज़रिए से इस्लाम के बहुत सारे बड़े बड़े काम हुए हैं। माल का होना अगर सही इस्तेमाल करेंगे कितना नहीं है, और माल होकर भी अगर सही इस्तेमाल नहीं करेंगे कितना है। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने दिया है, सही जगह इस्तेमाल कीजिए, यही माल आपके लिए फायदेमंद बनेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कुछ लोग आए, अहले दस्तूर के लोग आए, आकर के आपने फरमाया कि तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। वो लोग खर्च करने लगे, गरीब लोग आए, कहा अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दस्तूर वाले मालदार हैं, पैसे वाले हैं, वो लोग सदका खैरात ज़कात निकाल करके आए अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाब हासिल कर लेते हैं, और हम गुरबा है, मिस्कीन है, मोहताज है, हमारे पास माल नहीं है सदका खैरात कर सके। तो आपने क्या फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह कहो, सुभान अल्लाह कहो, अल्लाहु अकबर कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, अच्छी बात कहो, बुराई से रोको, भलाई का हुक्म दो, ये काम भी तुम्हारे लिए सदका बनेगा। तो माल का सही इस्तेमाल कीजिए, औलाद की अच्छी तरबियत कीजिए, औलाद को नमाजी बनाइए, दीनदार बनाइए, जिम्मेदारों को चाहिए वो खुद नमाजी बने। जिम्मेदार नमाजी है तो माशाल्लाह मुसल्ली नमाजी होंगे, मुसल्ली नमाजी होंगे तो समाज और मुआशरे में इनकलाब आएगा। आज हमारे घरों के जो बेदीनी है हमारे घरों के वो ख़त्म हो जाएंगे जब हम नमाजी बनेंगे। अल्लाह ताला ने सूरह तहा में फरमाया, वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्का, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप नमाज का हुक्म दीजिए अपने घर वालों को और आप भी इस पर जम जाइए, ना हनो ना रुजुक, हम आपको रोजी देंगे। यहाँ देखिए, अल्लाह ताला ने रोजी का ताल्लुक नमाज से रखा है,
नमाज आप खुद भी पढ़िए और अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दीजिए और इस पर जम जाइए। क्या करेंगे हम? नहनु नरज़ुकुक, हम रोजी देने वाले, ला नसअलुका रिज़्का, हम आपसे रोजी तलब नहीं करते। इंसान से अल्लाह रोजी नहीं मांगता, लेकिन हम नमाजी बनेंगे, दीनदार बनेंगे, हमारे घर वालों को, बच्चों को, अहलो आयाल को नमाज का पाबंद बनाएंगे। तो अल्लाह ने फरमाया नमाज के जरिए से रोजी का लिंक है, अल्लाह ताला तुम्हें रोजी देगा नमाज के जरिए से। तो खुलासा कलाम ये है, माल को सही तरीके इस्तेमाल करो, बच्चों को अच्छी तरबियत कीजिए, माल औलाद ये कयामत के दिन हमारे लिए बाइस रहमत बने, बाइस अजाब ना बने। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, अल्लाह ताला हम तमाम को जो माल दिया है, जो औलाद अल्लाह ने हमें अता की है, उसकी सही तरबियत करने की तौफीक अता फरमाए और माल को सही जगह इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमाए। सुबहानकल्लाहु व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुक व अतूबु इलैक। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمني ورحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر. قوموا للصلاة.